नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल स्टेटस क्लास मोड के अंदर। तो गाइस इस वीडियो के अंदर मैं लेकर आ गया हूँ अशोक नेम से रिंगटोन। अगर आपका नाम अशोक है या फिर आपका नाम कोई और है तो इस वीडियो के अंदर मैं बताने वाला हूँ अशोक नाम से रिंगटोन, बहुत ही शानदार रिंगटोन बनाने वाला हूँ, वो भी MP3 के अंदर। तो चलिए गाइस, सबसे पहले आपको अपने फ़ोन के अंदर गूगल को ओपन कर देना है। गूगल को ओपन करने के बाद सर्च बार में लिख देना है एक वेबसाइट जिसका नाम है गाइस FDMR। तो चलिए गाइस, मैं यहाँ पर कर देता हूँ सर्च FDMR। FDMR सर्च करने के बाद आपको यहाँ पर FDMR नेम रिंगटोन मेकर हिंदी बांग्ला, फिर आपको यहाँ से इस वेबसाइट पर कर देना है, फर्स्ट वाले वेबसाइट पर क्लिक करोगे तो आपके सामने वेबसाइट खुलकर आ जाएगी। अभी यहाँ पर इस सर्च बार में लिख देना आपका नाम। तो चलिए गाइस, मैं एग्जांपल के तौर पर लिख देता हूँ अशोक नेम। तो चलिए गाइस, आप जो भी नेम लिखते हो वो आपको अंग्रेजी में ही लिखना है, हिंदी में नहीं लिखना है। देखिए अशोक नाम के रिंगटोन आ गई, मैं यहाँ से मार देता हूँ सर्च मार रहा हूँ तो यहाँ से मेरे सामने रिंगटोन आ चुकी है। देखिए अशोक जी आपको कोई याद कर रहा है, फ़ोन उठाइए ना प्लीज़। अशोक प्लीज़ पिकअप द फ़ोन। अशोक जी आपका फ़ोन बज रहा है, प्लीज़ बात कीजिए। तो चलिए गाइस, मैंने यहाँ पर इस रिंगटोन पर कर दिया है क्लिक करने के बाद मैं इस तरह से नीचे स्लो डाउन करूँगा और यहाँ पर आ जाएगा डाउनलोड का ऑप्शन, इस पर कर दूंगा टच करूँगा तो मेरे सामने ये वेबसाइट खुलकर आ जाएगी। अशोक जी, आपका मोबाइल फोन बज रहा है, प्लीज बात कीजिए। अशोक जी, आपका मोबाइल फोन बज रहा है, प्लीज बात कीजिए। देखिए गाइस, कितनी शानदार रिंगटोन है अशोक नाम से। अभी इस थ्री बिंदु पर करना है टच और इसको कर लेना है आपको अपने फ़ोन के अंदर डाउनलोड करोगे तो ये देखो जब अपने फ़ोन के अंदर डाउनलोड वो हो चुकी है। डाउनलोड होने के बाद बहुत ही अभी आप अपने फ़ोन के अंदर सेट भी कर पाओगे, बहुत ही शानदार म्यूजिक है। तो कहीं जब भी आपको वापस बैक आ जाना है। इस वक्त बैक आने के बाद यहाँ से अगर आपको और रिंगटोन चाहिए तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर नाम को आप अपना नाम भी देख सकते हो, सुनील, नरेंद्र, भरत, सोनू, केशव। बहुत ही अच्छे नाम रिंगटोन की दी गई है यहाँ पर। अभी आपको वापस बैक वाला बटन दबा देना है। दबाने के बाद इस तरह से देखिए आपको मैं अशोक जी आपके मोबाइल फ़ोन बज रहा है, प्लीज़ अशोक लोडी प्लीज़ करना, अशोक जी प्लीज़ पिकअप द फ़ोन। इस तरह से अपनी हमारी रिंगटोन इस तरह का आप अपने नेम से शानदार रिंगटोन वो डाउनलोड वो कर सकते हो, बहुत ही शानदार है। तो गाइस, जब अभी आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना ताकि आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच जाए। तो गाइस, मिलेंगे अगले वीडियो में, जब तक लीजिए।